हाय मॉमीज़, वेलकम टू माय चैनल सुपर मॉम्स। आज की वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं कि 1 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए आप घर पे कफ एंड कोल्ड के क्या क्या उपाय और कैसे कैसे करें। सबसे पहला और इफ़ेक्टिव उपाय है आप बच्चे को रेगुलर ब्रेस्ट फीड करवाते रहें। सेकंड रेमेडी है मस्टर्ड ऑयल। इस मस्टर्ड ऑयल को बनाने के लिए हम एक पैन में मस्टर्ड ऑयल डालेंगे, उसमें 2 गार्लिक और थोड़ी सी अजवाइन को डालेंगे। इसको हमें तब तक बॉईल करना है जब तक कि गार्लिक पूरी तरीके से फ्राई ना हो जाए। हमें गार्लिक को बर्न नहीं करना है, केवल फ्राई करना है। इसे करने से हमारा तेल तैयार हो जाएगा। तेल तैयार होने के बाद हमें उसको ठंडा होने देना है। ठंडा होने के बाद हमें बेबी को जिस तरीके से मैंने दिखाया है वीडियो में, उसके पैरों पे उसको तेल को अच्छे से रब करना है। उसकी हथेलियों पे आपको अच्छे से तेल को रब करना है। मस्टर्ड ऑयल की हीट प्रॉपर्टी के कारण वो बच्चे को कफ एंड कोल्ड में रिलीफ देता है। थर्ड रेमेडी में हम अजवाइन और गार्लिक की पोटली बनाएंगे। इसके लिए हम कुछ गार्लिक्स लेंगे और थोड़ी सी अजवाइन को एक तवे पे हल्का सा ड्राई रोस्ट करेंगे। अजवाइन और गार्लिक में एंटी बैक्टीरियल और एंटी वायरल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो बच्चे को कफ एंड कोल्ड में रिलीफ देता है। आप इस पोटली को बच्चे के सर के पास भी, उसके तकिए के पास रख सकते हैं, या इसके अलावा जब पोटली हल्की सी गर्म हो तब आप उससे बच्चे की चेस्ट पे हल्का सा सेक भी कर सकते हैं, तो वो बच्चे को कफ में बहुत ज़्यादा रिलीफ और इंस्टेंट रिलीफ देगा। फोर्थ रेमेडी के लिए हम जो यूज़ कर रहे हैं वो है जायफल। ये इजीली सबके घरों में अवेलेबल होता है। अब हमें जायफल को वाटर के साथ रफ सरफेस पे हल्का सा घिसना है। इसके बाद जो पेस्ट निकलता है उसे हमें बच्चे के फोरहेड और नोज़ पे लगाना है, ताकि जब भी बच्चा ब्रीथ इन और ब्रीथ आउट करेगा, स्पेशली जब ब्रीथ इन करेगा, तो उसके साथ वो जायफल की हीट को भी अंदर लेके जाएगा। फिफ्थ और लास्ट रेमेडी में हम हल्दी का, टर्मरिक का यूज़ कर रहे हैं। टर्मरिक में भी एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है और उसमें हीट होती है। इसके लिए हम थोड़ा सा ल्यूकवार्म वाटर लेके हल्दी को का पेस्ट बनाएंगे। इस हल्दी के पेस्ट को हमें बेबी के फीट पे, हैंड्स पे और फॉरहेड पे लगाना है। उसकी हीट से बेबी को कफ और कोल्ड में उसे बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा।